मौसम अचानक चेंज हो गया कि गर्मी सर्दी मौसम है। लोगों के गर्मी भी बर्दाश्त नहीं होता, सर्दी भी बर्दाश्त नहीं। हर बंदा परेशान है बुखार या कांसी। बुखार के लिए गिलोय तो तुलसी पत्ती के काढ़ा पिए सुबह शाम, कोई एंटीबायोटिक की ज़रूरत कोई नहीं। कांसी हो गए, एक जायफल तवे में भून के तो चीनी या गुड़ शक्कर या मिश्री मिला के एक चुटकी इसी काढ़े से खाया करे, या तेल गरम करके चाहते दे मसाज करेंगे। लस्सी ठंडा पानी ये चीज़ों से बचना है। फिर भी आपको समझ नहीं आया तो एक बार कांटेक्ट करें। धन्यवाद।